चलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुधांशु, आपको स्वागत करता हूं और एक वीडियो के साथ। वीडियो में नया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो आपको आगे भी दिखने को मिलेगा। साथ साथ बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए सबसे पहले वीडियो देखने के। देखिए फ्रेंड्स, आज एक पार्सल आया है फ्लिपकार्ट से। मैंने उसको फ्लिपकार्ट से मंगाया था। ये है, इसका अंदर क्या है मैं आपको दिखाएंगे। इसका अंदर क्या है, इसको मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है 1090 रुपये में। ये देखिए 1090 रुपये में मैं उसको फ्लिपकार्ट से मंगाया है। ये यहाँ पर कितना लिखा हुआ है, 1000 पीस लिखा हुआ है। यहाँ पर 1000 पीस मिलेगा आपको 290 रुपये में। ये क्या चीज़ है मैं आपको खोल कर दिखाऊंगी। इसको क्या करना चाहिए, इसको कैसे आप यूज करेंगे, कहाँ पर यूज करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगी। सब कुछ इस वीडियो में दिखाऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये देखिए इस पैकेट को मैंने खोलूंगी अभी। किस तरह का मैं इसको खोलूंगी, देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने इस पैकेट को खोलूंगी। इस तरह का आपको मैं दिखा रहा हूँ इसमें क्या है। देखिए मैं इसको खोल रहा हूँ अभी। इस पैकेट को मैंने खोल रहा हूँ। यहाँ पर क्या है, देखिए दोस्तों, मैं अभी इसको खोल रहा हूँ। वाह, ये क्या निकला हुआ, देखिए ये क्या चीज है रे बाबा। देखिए ये 1000 पीस यहाँ पर है। अभी इसको मैं काटूंगी। ये देखिए कट गया है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, देखिए CE2। ये देखिए CE2 लिखा हुआ है। इसका मॉडल भी है, CE2 का है। इसको मैंने क्या करूँगी, देखिए इसको मैंने मंगाया है। ये देखिए वाओ, पूरा बढ़िया लग रहा है दोस्तों। देखिए इसको क्या करना चाहिए, देखिए ये एंड कैप बोलते हैं उसको। एंड कैप, एंड यानी दोस्तों ये जो कि ये तार है, इस तार को मैंने, देखिए इस तार को मैंने इस तरह का जहां पर भी इसको लगाऊंगे जॉइंट रह जाएगा। एंड दोस्तों वहां पर एक तो जॉइंट रहेगा। देखिए इस तरह का जॉइंट रहेगा, इस तरह का। देखिए इसको क्या करूंगी ना, यहाँ पर एक तो फंसा दूंगी। देखिए इसको यहाँ पर एक तो फंसा दूंगी इस तरह का। और फंसाने के बाद एक हमें प्लास लेंगे, प्लास से इसको दबा देना होगा। देखिए ये इस तरह का दबा देना, इस तरह के दबा देने से लग जाएगा। देखिए पूरा बढ़िया तरीके से लग रहा है। देखिए पूरा अच्छा तरीके से लग रहा है, पूरा बढ़िया तरीके से। मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ कि आप इसको इस तरह का लगा सकते हैं। आप घर पर भी इसको यूज कर सकते हैं। देखिए जहाँ पर भी पैर का जॉइंट रहेगा वहाँ पर हमें इसको लगा देना चाहिए। इस तरह का एक टो लेंगे और यहाँ पर घुसा देंगे। यहाँ पर देखिए इतना सारा होल दिया हुआ है, इतना सा। हम इस तार को लेंगे, यहाँ पर घुसा देंगे, इस तरह का घुसा देंगे। और हमें एक तो प्लास लेंगे, जो भी प्लास है प्लास को लेंगे और यहाँ पर रखकर दबा देना चाहिए इस तरह। देखिए ये पूरा बढ़िया तरीके से दब गया, यानी पूरा बढ़िया तरीके से लग गया है। देखिए ये पहले मैंने इसको लगाया था और ये दोबारा इसको लगा दिया। देखिए इस तरह का।
इतना सारा पकड़ में दिया हुआ है। देखिए 1000 पीस, 1000 पीस को 290 रुपया लिया है। इस पैकेट को 290 रुपया लिया है। यहाँ पर भी लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ है 1000 पीस। ये एंड कैप, जो कि OR एंड कैप बोलते हैं उसको, OR कनेक्टेड एंड कैप। देखिए कितना बढ़िया तरीके से लग रहा है। देखिए इस तरह को मैंने किस तरह का यूज कर दिया है, आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए मैंने इसको इस तरह का यूज कर सकता हूँ। और देखिए, और ये है ट्रांसफार्मर एक ठो, ये है ट्रांसफार्मर। इस ट्रांसफार्मर से हमें इसको तार को जॉइंट करेंगे। देखिए यह है तार, इस तरह का मैंने उसको जॉइंट कर रहा हूँ अभी। लेकिन यहाँ पर ब्लैक टेप भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ एंड कैप दोनों हो जाएगा। देखिए इस तरह का एंड कैप को लेंगे, एंड बस इस तार को हमें मोड़ देंगे। पहले मोड़ कर यहाँ पर एक तो कैप लेंगे, यहाँ पर घुसा देंगे और प्लस से इसको दबा देंगे। देखिए एक बार दबाने से हो जाता है। देखिए इस तरह का और भी एक तो हमें दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए पूरा बढ़िया तरीका से लग रहा है। आप उसको कितना बढ़िया कर सकते हैं। देखिए आपका बहुत ही अच्छा हैगा इसको मंगाने से। देखिए ये वाला को हम यहाँ पर घुसा देना चाहिए, घुसा कर यहाँ को इसको इस तरह का हम इसको दबाएंगे। देखिए इस तरह का दबाने से ट्रांसफार्मर है, देखिए इस तरह का लग गया है, पूरा बढ़िया तरह से लग गया। देखिए फ्रेंड, इसको मैंने इस तरह का यूज कर दिया है। देखिए दिखा दिया है आपको। देखिए ये मेरे को 290 रुपये में मिला है ये फ्लिपकार्ट से। मैं उसको आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी, आप जाकर उसको मंगा सकते हैं और बढ़िया तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। नहीं आया तो वीडियो को लाइक कर देना, और वीडियो अच्छा नहीं लगा तो वीडियो को डिसलाइक कर देना, और चैनल में नहीं आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू।